Yesterday we have seen that term discriminant. If you people remember, that discriminant we'll revise that first. Okay, guys, please pay attention. Suppose your equation is ax square plus bx plus c equal to zero. This is your quadratic equation, right? Then roots of this equation are given by the formula minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a. Yes, guys. ये जो मैं लिख रहा हूँ स्क्रीन पे सब लोग को विजिबल है. Yes, guys. सब लोग को स्क्रीन पे जो मैं लिख रहा हूँ सब लोग को दिख रहा है. Yes or no, guys? Okay. So the formula for the roots of this quadratic equation is what? Minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a. Right? Now this term b square minus 4ac. Yes, guys. ये टर्म को हम लोग क्या बोलते हैं? कल हमने देखा था बी स्क्वायर माइनस फोर एसी. ये टर्म को हम लोग क्या बोलते हैं? डेल्टा. और दूसरा कौन सा वर्ड है जिसके लिए? कम ऑन गाइज, बी क्विक, बताओ मुझे. इसको हम लोग ने कल क्या बोला था? आप लोग ने पढ़ा है. यस, वेरी गुड रिया. दिस इज नथिंग बट द डिस्क्रिमिनेंट. ओके गाइज, नाउ अगेन वी हैव सीन द टाइप्स ऑफ रूट्स depending upon the value of this discriminant, right guys? Suppose अगर आपका determinant और discriminant zero आ गया, कल हमने देखा था, अगर आपका discriminant zero है guys, तो आपका जो roots होगा guys, roots of the equation are what? Real and equal. Yes or no guys? याद है आप लोगों को कल हमने पढ़ा था, right? Now next, if this delta is greater than zero, अगर आपका discriminant का value positive आ रहा है, then your roots are, guys, roots are real. Yes, roots are real, but those roots are what? Unequal. Or we can say distinct. Yes, guys, सब लोग को याद है. Now अगर ये आपका determinant का value less than जीरो हो गया, देन आपका रूट्स क्या होता है गाइस? रूट्स आर नॉट रियल. यस गाइस, क्या सब लोग को याद है? यस और नो गाइस, आप लोग को याद है क्या है? कल हमने पढ़ा था. ओके ओके, वेरी गुड सर गाइस. सो गाइस, नाउ प्लीज पे अटेंशन. नाउ वी विल सॉल्व सम क्वेश्चंस. प्लीज पे अटेंशन, लेट मी रिमूव दिस फर्स्ट. Okay. So now we are done with the question number 1, question number 2, then question number 3, and question number 4 also is done. Then question number 5. Okay. Question number 5 dekho guys, question number 5. Okay, वो हम लोग बाद में करेंगे, because आपको मैं consider explain कर दूँगा. Okay, yes, question number 6 देखो guys, question number 6, please pay attention, which is based on the discriminant concept. So they are given the equation 2x square minus 8x plus 7 equal to 0. So guys, this is the equation they are given. This is 2x square, okay? And you have to find the nature of the roots given by this quadratic equation. मतलब आपको इसका जो roots आने वाला है guys, वो क्या होगा आपको find out करना है guys. बराबर, इसके लिए मतलब आपको क्या find out करना पड़ेगा? Discriminant का value find out करना पड़ेगा. वो zero आ रहा है, greater than zero आ रहा है मतलब positive आ रहा है, या less than zero मतलब negative आ रहा है. According to that we will decide option कौन सा आ जाएगा, right? तो हम लोग क्या करेंगे guys, आपका standard equation है ax square plus bx plus c equal to zero. This is your standard equation. So guys, what is the value of A? Guys, A का value क्या होगा यहाँ पे? कोई बता सकता है? Come on guys, quickly सब लोग का answer आना चाहिए मुझे. बिल्कुल भी time waste नहीं करना है. Quickly सब लोग का answer आना चाहिए. Come on guys, be quick. आर्या, कस्तु, रिया, दुर्वा, सब लोग, वीर, मीत, सब लोग answer करो जल्दी, चलो. Yes, very good. Guys, A का value क्या आ जाएगा? 2 आ जाएगा. Right guys, next. What will be the value of B then? Guys, B ka value kya hoga? Okay, very good guys. B ka value kya ho jayega? Minus 8. And then what will be the value of C?
Yes, very good. C value is what? 7. Now we have to decide the nature of the roots of this equation. So that means we have to find the value of discriminant. That means b square minus 4ac. So b square, that means minus 8 square minus 4 into a value is 2, c value is 7. So guys, minus 8 square, guys, minus 8 ka square kya aa jayega? Come on guys, reply kar do mujhe, what will be the square of minus 8? Okay, कोई नेगेटिव नहीं बोल रहा है ना, ओके बराबर। तो गाइस माइनस 8 का स्क्वायर क्या आ जाएगा गाइस? 64 आ जाएगा। माइनस 4 टू द 8 इनटू 7, तो गाइस आपको मिल जाएगा 56। दैट मींस 64 माइनस 56 गाइस आपको मिल जाएगा वैल्यू 8। मतलब देखो गाइस, ये वैल्यू आपका ग्रेटर देन 0 आ रहा है। दैट मींस आपका जो डिटरमिनेंट है, सॉरी डिस्क्रिमिनेंट है, b स्क्वायर माइनस 4ac गाइस, उसका वैल्यू आ रहा है 0। आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। क्या आ रहा है? 8 आ रहा है, मतलब ग्रेटर देन 0 आ रहा है। मतलब आपका रूट्स क्या हो जाएगा गाइस? रियल एंड डिस्टिंक्ट। यस गाइस, क्या आप लोग को समझ में आ रहा है क्वेश्चन? इसी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आने वाले हैं गाइस। यस, ऑल ऑफ यू क्लियर विद दिस? यस और नो गाइस, क्वेश्चन समझ में आ गया है? वेरी इजी क्वेश्चंस गाइस, आपको कंपेयर करना, स्टैंडर्ड इक्वेशन आपको पता होना चाहिए। ए बी सी का वैल्यू आपको करेक्टली लिखना है, साइन में बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं करना है, और आपको डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू फाइंड करना है, और आपको जज करना है आपका रूट्स कैसे होगा। यस गाइस, क्या आपको क्लियर है सब लोग को? यस और नो? ओके, सो गाइस नाउ विल मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। गाइस आपको स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो, अदरवाइज मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ। यस यस, वेरी गुड। Okay. So guys, now next question guys, please pay attention. Okay. Guys, देखो यहाँ पे question number 7 देखो. Question number 7 is the equation 2x square plus kx plus 3 has two equal roots. Guys, देखो इसके ऊपर आपको ध्यान देना है, टू इक्वल रूट्स है। अगर आपका दो रूट्स आ रहा है और वो इक्वल है, मतलब गाइस आपको फटाक से क्लिक होना चाहिए, आपका डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू हो जाएगा 0। यस और नो गाइस, मैं क्या बोल रहा हूँ समझ में आ रहा है? अगर आपका रूट्स इक्वल है, आपको एक्सप्लेन किया था मैंने, अगर आपका रूट्स इक्वल है, दैट मीन्स योर डिस्क्रिमिनेंट वैल्यू इज वॉट? 0, राइट? दैट मीन्स बी स्क्वायर माइनस 4ac वैल्यू इज वॉट? 0. So before that, we will first find the values of A, B and C. Okay. So guys, what is the value of A? Yes, guys. All of you have to answer me. Yes. A value is what? 2. Then what is the value of B then? B value is what? K. And what is the value of C? Yes. 3. Okay. A value is what? 2, B value is K, C value is 3. Now, they are saying the roots are equal, therefore we can say B square minus 4AC equal to what? 0. B square, B means what? K, that means K square minus 4 into A value is 2, C value is 3 equal to 0. That means K square is equal to 4 to the 8, 24, मतलब आपको मिल जाएगा प्लस 24। यस गाइस, क्या आपको क्लियर है? किसी को कुछ डाउट है यहां तक? यस गाइस, सो नाउ यू हैव टू फाइंड, बट वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ k, दैट मींस यू हैव टू टेक द स्क्वायर रूट ऑफ रूट, दैट मींस स्क्वायर रूट ऑफ 24। सो गाइस देखो, अभी ऑप्शन में तो ऐसा कोई वैल्यूज नहीं है, बराबर? तो भी आप लोग देख सकते हो, रूट 6 है, 2 6 है, मतलब हम लोग इसको 24 को 4 into 6 के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट? और ये प्लस माइनस लिख देता हूं, बिकॉज़ वी आर फाइंडिंग द स्क्वायर रूट्स। ओके गाइस, दैट मींस नाउ वी नो द स्क्वायर रूट ऑफ 4 इज व्हाट? 2। दैट मींस वी विल गेट प्लस माइनस 2 रूट 6। दैट मींस योर ऑप्शन इज व्हाट? ऑप्शन डी। यस गाइस, ऑल ऑफ यू क्लियर विद दिस क्वेश्चन? इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी, don't hesitate. Yes guys, all of you clear with this? Baki log,
सब लोग रिप्लाई करो जल्दी, कम ऑन बी क्विक गाइस, आई एम वेटिंग फॉर रिप्लाई। देखो आप लोग रिप्लाई नहीं करोगे तो मुझे समझ में कैसे आएगा आप लोग को समझाए कि नहीं, राइट नो? सो आपको रिप्लाई करना है, समझ में आ गया तो रिप्लाई करो, नहीं समझ में आ गया तो भी रिप्लाई करो। सर मुझे नहीं समझाया, प्लीज रिपीट इट अगेन, आई विल रिपीट इट डेफिनेटली, ओके? ओके, नाउ इफ यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट गाइस, प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट, अदरवाइज वी विल मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। कम ऑन गाइस, यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट, ओके? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, 8th क्वेश्चन वी आर डन विद दैट। ओके, नाउ सी दिस क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 इज इफ वन रूट ऑफ द इक्वेशन x square plus px is equal to 12 equal to 0 is 4 while the equation x square plus px plus q equal to 0 has equal roots, then we have to find the value of q, right guys? Equal roots hai, that means again your discriminant is equal to 0, but in this equation we have two unknowns p and q, so first we have to find value of p. Value of p kahan se aa jayega, equation se aa jayega guys, barabar? They are given the equation x square plus px plus 12 equal to 0. So this is the equation they are given, and they are saying this 4, x is equal to 4 is the root of this equation. That means can we say 4 is the solution of this equation? Yes or no guys? 4 उन्होंने बोला इस quadratic equation का root है, that means we can say 4 is the solution of this equation, this quadratic equation, yes or no guys? Guys, reply. That means if you put value of x is equal to 4 in this equation, we will get value of p. Therefore, what we'll do, we'll put value of x as 4. So we will get 4 square plus 4p plus 12 equal to 0. That means 4 square is 16. So 16 plus 4p plus 12 equal to 0. So 16 plus 12, 28. अगर राइटनेसर में जाएगा वी विल गेट माइनस 28, सो गाइस पी वैल्यू इज व्हाट? माइनस 7। ओके गाइस, हियर वी गॉट द वैल्यू ऑफ पी, बट वी डोंट वांट वैल्यू ऑफ पी, वी वांट वैल्यू ऑफ क्यू, सो नाउ वी विल पुट दैट वैल्यू ऑफ पी इन दिस इक्वेशन, दिस इक्वेशन आई एम राइटिंग, दैट इक्वेशन इज एक्स स्क्वायर प्लस पी एक्स प्लस क्यू इक्वल टू जीरो, वैल्यू ऑफ पी इज व्हाट? 7, दैट मीन्स x square minus 7x plus q equal to 0. Now they are saying the roots of this equation, this quadratic equation, are equal. Therefore, the value of the discriminant will be what? 0. So guys, now tell me what is the value of a for this equation. Guys, what is the value of a? Yes, guys, come on, be quick. I want answer from all of you. Guys, come on, be quick. You have to reply me fast. ओके, वेरी गुड अथर्व, वेरी गुड विरल, बाकी लोग संस्कार, मीत, कौस्तुभ, विक्रांत, कम ऑन गाइस, बी क्विक, रिया, साक्षी, दुर्वा, ओके ओके, वेरी गुड। सो गाइस, ए वैल्यू इज व्हाट? सी, आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखो आपका स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो। इफ यू कंपेयर दिस टू इक्वेशंस, हियर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर इज ए, यू कैन सी हियर the coefficient of x square is what? 1. That means a value is what? 1. Guys, then b value is, what is the value of b then? Okay, very good guys. So b value is what? Minus 7. Then guys, what is the value of c? Come on guys, be quick. What is the value of c? Yes, very good. So value of c is what? Q. Now they are saying this equation has equal roots. Okay, that means that discriminant, B square minus 4AC is equal to what?
0. So b square is what? Minus 7 square is what? 49 minus 4 into a value is 1, c value is q equal to 0. That means 49 minus 4q equal to 0. That means 49 is equal to 4q. So therefore, guys, q value is what? 49 upon 4. So option will be what? Option A. Yes, guys. क्या आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं? नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे पूछो, नो प्रॉब्लम गाइस. लेकिन डाउट लेके आगे बिल्कुल भी नहीं जाना है आप लोगों को. यस गाइस, आर यू क्लियर विद दिस? यस और नो? क्वेश्चन समझ में आ गया है? देखो गाइस, आपको एग्जाम में एक ही मिनट मिलने वाला है. विदिन वन मिनट यू हैव टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. तो ऐसा पूरा ठीक से लिखते नहीं बैठना है, फटाफट फटाफट शॉर्ट शॉर्ट में कैलकुलेशंस करना है आप लोगों को. ओके, मैं एक्सप्लेन कर, इसलिए ज्यादा टाइम लग रहा है मुझे, 2 मिनट लग रहा है. आप लोगों को शॉर्टकट में सब क्वेश्चन सॉल्व करना है. ओके, यस गाइस, क्लियर है सब लोगों को क्वेश्चन 10? यस और नो गाइस? सब लोग का रिप्लाई नहीं आ रहा है मुझे. आप लोगों को कुछ डाउट है क्या इसमें? डाउट होगा तो पूछ सकते हो आप लोग. ओके, सो गाइस, इफ यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट, बी क्विक, अदरवाइज वी विल मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन. यस गाइस, क्लियर? ओके, सो आई एम रिमूविंग ऑल द एनोटेशंस हियर. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, आई थिंक वी आर डन विद दिस क्वेश्चन नंबर 11. इट इज इजी क्वेश्चन. सो नाउ वी मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, प्लीज पे अटेंशन. क्वेश्चन नंबर 12, very important question guys and very basic question, so guys please pay attention. Okay, so guys, question number 12 is an equation of the form ax square plus bx is equal to c plus c equal to 0, where a, b, c are real numbers and a dash is called a quadratic equation in variable x. मतलब देखो गाइस, a x square plus b x plus c equal to 0 आपको equation दिया है. अभी a का value क्या होगा आपको identify कर रहा है, बराबर? देखो अभी गाइस, first option a is equal to 1. मतलब every time a is equal to 1 नहीं होता है. previous question में हमने देखा था a का value कुछ भी हो सकता है, not necessary 1. मतलब first option तो गया. अभी एनी रियल नंबर गाइस, देखो एनी रियल नंबर मतलब रियल नंबर बहुत सारे हैं. अभी सपोज मैंने ए का वैल्यू 0 ले लिया गाइस, ए का वैल्यू 0 हो गया तो आपको क्या मिल जाएगा? बी एक्स प्लस सी, बिकॉज आपका फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा. अगर ये 0 होगा तो आपको इक्वेशन मिला है. सो गाइस, ये जो इक्वेशन मुझे मिला है बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0, इज इट अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन और अ लीनियर इक्वेशन? यस गाइस, बी एक्स प्लस सी आपका कौन सा इक्वेशन है? दिस इक्वेशन आई एम टॉकिंग अबाउट. Is this a quadratic equation? Yes, guys. Yes, yes, yes. Very good. This is not a quadratic equation. Right, guys? But they are saying, definition saying it is a quadratic equation. That means, agar a ka value 0 hoga, to a quadratic equation nahi reh raha hai. Barabar. That means, a ka value kya nahi hona chahiye, guys? Not equal to 0 hona chahiye. Samajh mein aa raha hai sab log ko? Yes or no, guys? 1 होगा चलेगा, 1 नहीं होगा तो भी चलेगा, लेकिन 0 नहीं होना चाहिए. 0 होगा तो प्रॉब्लम होगा. समझ में आ रहा है सब लोग को? 0 होगा तो क्या हो जाएगा? आपका जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, दैट इक्वेशन विल गेट कन्वर्टेड इनटू अ लीनियर इक्वेशन. बट द डेफिनेशन इज सेइंग इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, दैट मींस यू हैव टू चेक फॉर द क्वाड्रेटिक इक्वेशन ओनली. दैट मींस इफ यू पुट x a इज इक्वल टू 0, देन वी विल गेट द लीनियर इक्वेशन. देयरफॉर that value of a should not be equal to 0. Are you getting my point, guys? Okay. So, guys, option ho jayega D. So, if you want to take the screenshot, come on, guys, be quick. Otherwise, we'll move on to next question. Okay. Okay, guys. Now, next question, guys. Question number 13. Please pay attention. See this question number 13. If x is equal to 1 is a common root of the equations ax square plus x plus 3 and x square plus x is equal to b, then we have to find the value of a into b. That means we have to find the value of a separately, then you have to find the value of b, then you have to find the answer. So guys, aapko kya karna hai? X is equal to 1, a equation mein put kar do, aapko a ka value mil jayega.
x is equal to 1 a equation में put कर दो, आपको b का value मिल जाएगा, दोनों को multiply कर दो, आपको final answer मिल जाएगा. Yes guys, so guys चलो solve करो equation को. I am waiting for your reply. Come on guys, पहले solve करते हैं, देखते हो कौन. चलो come on guys, solve this question number 13. Be quick. I am waiting for a reply. Come on, be quick guys. I want answer from all of you guys. Okay, since I got the answer, I don't know the correct answer. Guys, I am waiting for a reply. Only one student has answered the question. Baki log kya kar rahe? Come on guys, be quick. I am waiting for your reply. Okay, सबसे got another answer. बाकी लोग come on, be quick guys. Okay, only four students have answered the question, guys. Come on, be quick. I want answer from all of you guys. Okay, very good guys. So please pay attention. If we put x is equal to 1 in this equation, what we will get? X square. Yes, Mithi, right. So x square, x is 1, 1 square is 1. So 1 into a is a. Plus again x into 1, matlab again mil jayega a. Plus 3 equal to 0. That means guys, aapko mil jayega 2a is equal to minus 3. That means a is equal to value is what? Minus 3 by 2. Right guys, now if I put that x is equal to 1 in this equation, again we will get 1 plus 1 2 plus b. So we'll get 2 plus b is equal to 0. That means b is equal to minus 2, right? But we have to multiply this term. We have to find the multiplication of a into b. Right guys, so a, b is equal to, a value is minus 3 by 2, b value is minus 2. This 2 will get cancelled, minus minus plus. So guys, AB value is what? 3. Okay guys, Ria, answer should be plus 3, not minus 3. Okay? Yes guys, क्या clear है सब लोगों को question? देखो, easy questions रहते हैं guys, बस आपको basics आना चाहिए. अगर आपको basics आ रहा है, you can easily solve the questions within a minute. Okay guys? Yes or no guys? Clear है सब लोगों को? Guys. Okay, so guys, if you want to take the screenshot, please take the screenshot. Otherwise move on to next question. Guys, come on, be quick. Okay, so guys, next question, the greatest root
ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्स स्क्वायर माइनस 121 इज. देखो गाइस ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका रूट्स आने वाला है. इस तो आपको ग्रेटेस्ट रूट कौन सा है आपको फाइंड करना है. क्या करना है आपको, सब वैल्यूज पुट करो तो आपको ग्रेटेस्ट रूट फाइंड करना है. सो गाइस चलो सॉल्व करो क्वेश्चन नंबर 14. आई एम वेटिंग फॉर अ रिप्लाई. वेरी इजी क्वेश्चन गाइस, विद इन अ मिनट आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए. कम ऑन गाइस, बी क्विक. Paras, Kajal, I am asking the greatest root. Greatest root. Yes, Paras, very good. I am asking Kajal greatest root. I am not asking the smallest root. Okay, very good, Paras. Very good, Mate. Sanskar, very good. Okay. देखो guys, 11 put कर दो, आपको मिल जाएगा 11 square is 121 minus 121 कर दिया, मुझे zero मिल रहा है. अभी देखो इसमें से देखो माइनस 11 जीरो, ये तो 11 से लेसर है बराबर, मतलब इसको कुछ चेक करने की जरूरत नहीं. 12 देखो, 12 स्क्वायर आ रहा है 144 माइनस 121, क्या जीरो आएगा, नहीं आ रहा. मतलब गाइस एक तो रूट बच गया 11. सो गाइस दिस इज द ग्रेटेस्ट रूट ऑफ दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्स स्क्वायर माइनस 121 इक्वल टू जीरो. यस गाइस, क्या क्लियर है सब लोग को, यस और नो? क्लियर है? ओके ओके गाइस. सो नाउ अभी हम लोग थोड़े एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर देते हैं, बिकॉज वो मैंने यहाँ पे लिखे नहीं है, टाइप करना मुझे टाइम नहीं मिले, टाइप नहीं किया है. मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहा हूँ गाइस, प्लीज पे अटेंशन. वी कैन टेक माइनस 11. सी आई विल एक्सप्लेन. See, if I take 11 square minus 121, so we will get 0. Again, if we take minus 11 square minus 121, again, we are getting 0. But they are saying the greatest root. What they are saying? Greatest root. So minus 11 and 11 are the two roots. But among these two, which is the greatest? Which one is the greatest? Yes, Mith? 11. So they are asking for the greatest root. The answer should be 11. Are you getting my point? Okay. So guys, now please pay attention. Next question I am writing, guys. Please pay attention. I am writing the question y square plus 1 by 3 y is equal to 2. This is the equation they are given, and you have to find the value of minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a. Okay guys, so this is the question, this is the equation they are given. The equation is y square plus 1 by 3y is equal to 2, and you have to find the value of minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a. Anisa, aap kisko message kar diye? माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए. ओके गाइस, सो नाउ प्लीज पे अटेंशन, यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस टर्म. ओके, सो नाउ फर्स्ट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू कन्वर्ट दिस इक्वेशन इन द स्टैंडर्ड फॉर्मेट, दैट इज ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, राइट? सो दिस इक्वेशन इज नॉट इन दिस फॉर्म, सो यू हैव टू कन्वर्ट दैट इन दिस फॉर्म. सो व्हाट वी विल डू, वी विल क्रॉस मल्टीप्लाई थ्री दिस विद वाई स्क्वायर, सो वी विल गेट 3y square plus y upon 3 is equal to 2. That means we will get, if we multiply 3 with 2, we will get 3y square plus y is equal to 6. That means 3y square plus y minus 6 equal to 0. Okay, guys. So now guys, if we compare these two equations, so guys, what is the value of a? Yes guys, but in this question, instead of x square, we got y square. That is the difference. So guys, what is the value of a? Come on guys, be quick. Okay, value of a is 3, b is what? 1, and c is what? Minus 6. Okay, so we'll put that values in this expression. So we'll get minus b. That means we will get minus 1 plus minus
under root of b square. B square is what? 1 minus 4ac. 4 into a is what? 3 into minus. So 12 into 6 आपको मिल जाएगा guys minus 72. Right guys, 4 threes are 12 into minus 6. So we'll get minus 72 upon 2a. A value is 3, so we'll get 6. That means final answer will be minus 1 plus minus under root of this 1 plus 72 upon 6, which is nothing but what? Minus 1 plus minus under root of 73 upon 6. So guys, this is your final answer. Yes guys, are you getting this? Questions ko kaise solve karna hai, samajh mein aa raha hai aapko ko? Yes or no? Okay, so guys, if you want to take the screenshot, main question baad mein टाइप कर देगा करके आपके पीडीएफ में दे दूंगा, लेकिन अगर आपको अभी लेना है स्क्रीनशॉट तो ले सकते हैं. ओके गाइस, नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस हम लोग लेते हैं. अभी देखो गाइस, आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं. 3x प्लस 1 अपॉन एक्स इज इक्वल टू x प्लस 3. सो गाइस आपको क्या करना है, ये इक्वेशन को ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी के फॉर्म में कन्वर्ट करना है. एंड मुझे आपको a का वैल्यू, b का वैल्यू क्या आ रहा है एंड c का वैल्यू क्या आ रहा है मुझे बताना है. ओके गाइस, आपको क्या करना है, इक्वेशन को स्टैंडर्ड इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है एंड यू हैव टू आंसर दी वैल्यूज ऑफ a, b एंड c. सो कम ऑन गाइस, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. कम ऑन गाइस, क्विक क्विक, सबको आना चाहिए. अगर नहीं आ रहा है तो एक्सप्लेन कर दूंगा, टेंशन ना. ओके, लेकिन आना चाहिए, इजी क्वेश्चन है. कम ऑन गाइस, बी क्विक. मुझे ए का वैल्यू बताओ, बी का वैल्यू बताओ, सी का वैल्यू बताओ. ओके गाइस, ओके देखो गाइस, दिस इज द इक्वेशन 3x प्लस 1 अपॉन x इज इक्वल टू x प्लस 3. यू हैव टू कन्वर्ट दिस इक्वेशन इन द स्टैंडर्ड फॉर्म ए एक्स स्क्वायर plus bx plus c, then you have to find the values of a, b and c. Okay Mith, okay Sakshi, very good. A value is okay Sakshi. ओके नमस्कार, वेरी गुड. बाकी लोग कम ऑन गाइस, बी क्विक, सब लोग का आंसर आना चाहिए. कम ऑन गाइस, आंसर कर दो मुझे जल्दी, चलो. ओके सो गाइस, इस पेरेंट्स में एक्सप्लेन करो. देखो एक्स क्रॉस मल्टीप्लाई होगा,
सो आपको मिल जाएगा 3x² + 1 upon x = x + 2. ओके अगेन x यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो वी विल गेट 3x² + 1 = x² + 3x. x² यहाँ पे आ जाएगा, सो वी विल गेट 3x² - x², वी विल गेट 2x², 3x - 3x + 1 = 0. सो नाउ इफ यू कंपेयर दिस टू इक्वेशंस, वी विल गेट द वैल्यू ऑफ a as 2, वैल्यू ऑफ b is -3 एंड वैल्यू ऑफ c is what? 1. यस गाइस, क्या क्लियर है आप लोगों को? यस और नो गाइस? वेरी इजी क्वेश्चंस गाइस, आपको आने ही चाहिए क्वेश्चंस. यस गाइस, क्लियर है सब लोग को? यस और नो? गाइस रिप्लाई करो यार, रिप्लाई करो. नींद आ रही है क्या? कोई कोई लोगों को नींद आ रही है इसलिए बोल रहा हूं मैं, बोर लग रहा है लेक्चर के कोई लोगों को. यस गाइस, ऑल ऑफ यू क्लियर? ओके, सो नाउ गाइस प्लीज पे अटेंशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है. देखो मैं एक इक्वेशन लिख रहा हूं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन 4√3x² + 5x - 2√3 = 0. This is the quadratic equation and you have to find the roots of this equation, and the options are, first option is √3/4, 2/√3. Then B option is √3/4 - 2/√3. C option is √3/2, 2/√3. And D option is guys √3/2 - 2/√3. Okay guys, so guys come on, आपको क्या करना है? रूट फाइंड करना, मतलब क्या वैल्यूज पुट करना है x का, देखना है कौन सा रूट आया. सो कम ऑन गाइस, बिग क्विक सॉल्व करके बताओ मुझे. चलो आई एम वेटिंग फॉर योर रिप्लाई. ऑप्शन कौन सा आएगा बताओ ए बी सी डी में से. कम ऑन गाइस, बिग क्विक, आपको x का वैल्यूज पुट करना है, देन ए पुट करना है और देखना है वैल्यूज क्या क्या आ रहा है. ओके गाइस, कम ऑन गाइस, फटाफट सब लोग का आंसर आना चाहिए. Yes guys, ऑप्शन क्या आ जाएगा? कम ऑन बी क्विक, आंसर आना चाहिए सब लोग को. Yes guys, come on, be quick.
यस गाइस, क्या आ रहा है ऑप्शन? यस गाइस, क्या आ रहा है आंसर? कम ऑन बी क्विक, व्हाट इज द आंसर? गाइस, इतना टाइम क्यों लग रहा है? कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस थोड़ा दे दिया तो आपको बहुत टाइम लग रहा है गाइस। गाइस मैं एक्सप्लेन कर दूं या आप लोग सॉल्व कर रहे हो? यस गाइस, आर यू सॉल्विंग द क्वेश्चन और शुड आई एक्सप्लेन? Guys, come on, be quick. Okay, Sanskar, very good. Okay, so guys, देखो मैं explain कर रहा हूँ. First option में put कर देखो root 3/4. वे root 3/4 put कर दिया तो देखो आप लोग क्या मिल रहा है? 4√3 into √3/4 whole square. प्लस 5 इंटू अगेन एक्स की जगह आपको पुट करना है √3/4 माइनस 2/√3. तो देखो गाइस यहां पे क्या मिल रहा है? 4√3 इंटू √3² इज 3, 4² इज 16. ओके, यहां पे आपको मिल जाएगा प्लस 5√3/4 माइनस 2√3. सो हियर यू विल गेट 4 × 1 = 1, 4 × 4 = 16. सो आपको मिल जाएगा गाइस 3√3/4 प्लस 5√3/4 माइनस 2√3. ओके, सो नाउ अगेन हियर द डिनोमिनेटर इज सेम, दैट मींस वी कैन ऐड द न्यूमरेटर. सो 5 + 3 वी विल गेट 8√3/4 माइनस 2√3. सो 4 × 1 = 4, 2 = 8, दैट मींस आपको मिल जाएगा गाइस 2√3, 2√3, मतलब ये वैल्यू जीरो आ रहा है. मतलब इतना तो फिक्स हो गया गाइस,
रूट थ्री बाय फोर एक रूट रहेगा बराबर, तो मतलब देखो ऑप्शन सी भी गया ऑप्शन डी भी गया। अभी आपको चेक करना है टू बाय रूट थ्री के लिए आ रहा है या माइनस टू बाय रूट थ्री के लिए आ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे टू बाय रूट थ्री लेके देखते हैं क्या आ रहा है। तो टू बाय रूट थ्री ले लिया तो देखो क्या आ रहा है। तो अरे यार पूरा क्वेश्चन निकाल दिया मैंने, ठीक है आपका क्वेश्चन क्या था फोर रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस वाई एक्स माइनस टू रूट थ्री इक्वल टू जीरो। देखो अभी रूट थ्री बाय फोर के लिए तो आंसर मिल गया जीरो। नाउ अभी हम लोग क्या पुट करेंगे टू बाय रूट थ्री पुट करके देखते हैं। तो फोर बाय रूट थ्री इंटू टू बाय रूट थ्री होल स्क्वायर प्लस फाइव इंटू एक्स इज वॉट टू बाय रूट थ्री माइनस टू बाय रूट थ्री। सो हियर वी विल गेट फोर रूट थ्री, हियर वी विल गेट टू स्क्वायर फोर अपॉन रूट थ्री स्क्वायर इज थ्री प्लस वी विल गेट टेन अपॉन रूट थ्री माइनस टू रूट थ्री। सो हियर दिस रूट थ्री एंड दिस रूट थ्री स्क्वायर दैट मीन्स रूट थ्री इंटू रूट थ्री वन रूट थ्री विल गेट कैंसिल, वी विल गेट सिक्सटीन अपॉन रूट थ्री प्लस टेन अपॉन रूट थ्री माइनस टू रूट थ्री। सो सिक्सटीन बाय रूट थ्री टेन बाय रूट थ्री सो वी विल गेट ट्वेंटी सिक्स बाय रूट थ्री माइनस टू बाय रूट थ्री। दैट मीन्स देखो इसका वैल्यू जीरो नहीं आने वाला है कुछ भी करो बराबर। मतलब देखो आपका ऑप्शन सी एंड डी तो चला गया था, आपका ऑप्शन ए था रूट थ्री बाय फोर टू बाय रूट थ्री एंड ऑप्शन बी था रूट थ्री बाय फोर टू बाय रूट थ्री माइनस था बराबर। अभी टू बाय रूट थ्री के लिए नहीं आ रहा है मतलब ऑप्शन ए भी चला गया, कौन सा ऑप्शन बच रहा है गाइस ऑप्शन बी। तो गाइस करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा गाइस रूट थ्री बाय फोर माइनस टू बाय रूट थ्री। यस गाइस क्या आपको क्वेश्चन समझ में आ गया यस और नो। देखो गाइस आपको ये कैलकुलेशन बेसिक्स आना ही चाहिए बिकॉज ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं आ गया तो गलती से। ओके गाइस बेसिक कैलकुलेशन है आप लोग यहाँ पे गलती करते हैं बिकॉज ये रूट थ्री का झोल है सब, आपको इसमें प्रॉब्लम आता है नहीं। ओके गाइस क्वेश्चन क्लियर है सब लोग को येस और नो, ऑल ऑफ यू हैव टू रिप्लाई गाइस कम ऑन बी क्विक। ओके सो गाइस नाउ व्हाट विल डू वी नाउ विल स्टॉप द लेक्चर बिकॉज आपका अभी साइंस टू का लेक्चर साइंस वन का लेक्चर है। ओके गाइस सो गाइस मैं जो क्वेश्चन है मैं पीडीएफ डाल दूंगा ग्रुप पे, आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करो बाकी का क्वेश्चन हम लोग कल देखेंगे। ओके गाइस क्लियर है सब लोग को इंस्ट्रक्शंस।